किस देश का टेप इस लड़के की गर्लफ्रेंड को संभाल पाएगा। तो सबसे पहले पाकिस्तान के टेप से यह लड़का इस अपनी गर्लफ्रेंड को अच्छे से चिपका देता है। पर ये क्या पाकिस्तान का टेप तो इस लड़के की गर्लफ्रेंड को संभाल लेता है और उसके बाद बारी आती है चाइना की टेप की। तो ये लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को चाइना के टेप से अच्छे से चिपका लेता है, लेकिन चाइना का टेप की तो धज्जियां उड़ जाती है। और उसके बाद बारी आती है इंडिया के टेप की। क्या इंडिया का टेप इस लड़के की गर्लफ्रेंड को संभाल कर पाकिस्तान के सामने हीरो बन जाएगा या हमारा पोपट हो जाएगा? लेकिन उससे पहले एक सब्सक्राइब करते हो तो आपको रास्ते में सोने का चैन मिलेगा। तो प्लीज सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करो और कमेंट में अपना नाम लिखो। टेप इस लड़के की गर्लफ्रेंड को संभाल लेता है।